हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अदिति। स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी हैदराबादी स्टाइल में आलू टोस्ट चाट। बहुत ही बढ़िया आलू टोस्ट चाट बनती है ये, और इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है। काफ़ी क्रंची भी होते हैं ये और अंदर से जूसी भी होते हैं। और बिल्कुल हम ऐसी ही चाट बनाएगी हमारी, जैसे हैदराबाद में रोड पे मिलती है ना आलू टोस्ट चाट, बिल्कुल वैसे ही बनने वाले हैं ये। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए रेड कलर के बटन को दबाएं और उसके बाद बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। इसी से आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। यहाँ पे मैंने 3 आलू जिनको उबाल के छील के मैश कर लिया और बिल्कुल ठंडे हैं ये। इसमें जाएगी थोड़ी सी हल्दी। यहाँ पे मैं 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालूंगी। उसके बाद इसमें मैं लाल मिर्च पाउडर डालूंगी आधी छोटी चम्मच। ये काश्मीरी मिर्च है, ये तीखी नहीं होती है। उसके बाद इसमें जाएगा धनिया पाउडर आधी छोटी चम्मच। अब इसमें जाएगा गरम मसाला 1/4 छोटी चम्मच। अब मैं इसके अंदर डालूंगी धनिया पुदीने की बहुत ही बढ़िया हरी चटनी। 1 चम्मच हरी चटनी मैं इसमें डालूंगी और ये बहुत ज़रूरी है, इसी से इसका टेस्ट अच्छा आता है। अब इसमें जाएगी आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च की चटनी। लाल वाली कोई भी चटनी आप यूज़ कर सकते हैं इसमें, और आप शेजवान सॉस भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हरी और लाल दोनों चटनी मैंने डाल दी है। अब इसमें जाएगा नमक। थोड़ा सा नमक यहाँ पे मैं डालूंगी, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल दें। यहाँ पे मैं आधी छोटी चम्मच डाल रही हूँ। सारे मसाले मैंने आलू में डाल दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इनको मसालों को आलू के अंदर अच्छे से मिक्स करेंगे और आलू का मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैं हाथ की सहायता से अच्छे से इनको मिक्स कर दूंगी। मसाला आलू का हमारा तैयार हो गया है और अब हम लेंगे ब्रेड आप कोई भी साइज़ की ले सकते हैं, छोटी या बड़ी। यहाँ पे मैं 4 ब्रेड यूज़ कर रही हूँ। और अब मैं क्या करूँगी, 1 चम्मच की सहायता से मैं इस पर ये आलू का जो मसाला है वो लगाऊंगी। बिल्कुल इसी तरीके से हमें ब्रेड पे लगाना है, जिस तरह से हम बटर लगाते हैं ना, बिल्कुल इसी तरीके से चारों ब्रेड पे हमें ये मसाला लगा लेना है। ये देखिए मसाला मैंने लगा लिया है, ये तैयार हो गई है ब्रेड। चलते हैं अगले स्टेप पे। यहाँ पे मैंने एक खाली कंटेनर लिया, उसमें डाल दिए 4 बड़े चम्मच मैदा। उसके बाद इसमें डालूंगी मैं 2 छोटी चम्मच कॉर्नफ्लावर। तो जितनी हमने मैदा ली है उसके आधा ही हमें कॉर्नफ्लावर चाहिए। उसके बाद अब इसमें क्या करूंगी, मैं थोड़ी सी हल्दी डाल दूंगी, बिल्कुल 1 पिंच या आधी 1/4 छोटी चम्मच। उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक, बिल्कुल थोड़ा सा। अब मैं क्या करूंगी, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैं इसका एक घोल तैयार करूंगी। तो सारा पानी नहीं डालना एक साथ, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक घोल तैयार करूंगी। आप स्पून या फिर विस्कर की मदद से इसको घोल सकते हैं। आपको बस इस बात का ध्यान रखना है कि ये ना तो बहुत ही ज़्यादा पतला हो, ना ही गाढ़ा हो, और दूसरा इसके अंदर लम्स नहीं रहने चाहिए बिल्कुल भी। तो यहाँ पे थोड़ा सा और पानी डालूंगी और ये हमारा जो घोल है वो तैयार हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट। कुछ इसी तरीके का हमें चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे ब्रेड है इसको हम इसके अंदर डिप करेंगे। आपको ध्यान यहाँ पे इस बात का रखना है, हमें पूरी ब्रेड को इसमें डिप नहीं करना है। जिस तरफ से हमने मसाला लगाया था ना, उसी तरफ से हमें इसे डिप करना है, कुछ इस तरह से। ऊपर से हमें ये जो कोट नहीं करना है, इसको सिर्फ यहीं से करना है। ये देखिए तवा या पैन जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, मैंने पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। तो ये पैन हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, उसमें मैं डाल दूंगी हल्का सा घी डाला है मैंने। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, अगर आप डीप फ्राई करना चाहते हैं तो ये आराम से डीप फ्राई भी हो जाएगा। लो फ्लेम पे मैंने इसको 1.5 मिनट तक पका लिया है, बिल्कुल लो फ्लेम पे। और आप इसका कलर देख सकते हैं, कितना अच्छा कलर आ गया, एकदम गोल्डन हो गया है ये। बहुत ही बढ़िया कलर आया है और बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने इसको पकाया है। आपको भी लो फ्लेम पे ही पकाना है, तभी ये अच्छा बनेगा। 1.5 मिनट हो गया है, इधर से भी मैं पलट देती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया और क्रंची बना है, आप इसका कलर देख सकते हैं कितना अच्छा बना है। अगर आप मीडियम या हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये जल जाएगा, इतना अच्छा कलर नहीं आएगा। तो आपको लो फ्लेम पे करना है। कितना बढ़िया कलर आया, एकदम क्रंची। तो ये हमारा बनकर तैयार है, इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में। और बाकी के जो टोस्ट हैं बिल्कुल इसी तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। आपका अगर पैन बड़ा है तो आप उसमें 2, 3, 4 जितने भी एक साथ डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे 2 ब्रेड एक साथ बना रही हूँ, बिल्कुल उसी तरीके से इसको भी बना लूँगी। अब हम क्या करेंगे, इसको सर्व करेंगे। इसके लिए हमें चाहिए लाल चटनी। इसकी जो रेसिपी है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। ये हरी चटनी है, ये सिलबट्टे वाली चटनी मैंने एक हरी चटनी मैंने शेयर की थी, उसकी भी रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। यहाँ पे आलू भुजिया या फिर सेव, जो प्लेन वाले सेव होते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। और ये बहुत ज़रूरी है, प्याज, बिल्कुल बारीक कटी हुई प्याज है। इसमें आप धनिया भी डाल सकते हैं और मिर्च भी डाल सकते हैं।
सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटी सी प्लेट ली है। आप चाहें तो जो बाजार में मिलने वाले पत्तल होते हैं आप उसको भी ले सकते हैं। किसी भी शेप का आप इसे काट सकते हैं, टेढ़ा काट सकते हैं सैंडविच की तरह, या बीच में से। मैं अभी बीच में से काट के आपको दिखा देती हूँ। तो इसको बीच में से काट लेंगे। नीचे से काफ़ी क्रंची हो गया है ये ब्रेड हमारा, ये देखिए। इसको अलग कर लेंगे। तो ये मैंने इसको काट के इसके 2 हिस्से कर लिए हैं। अब हम इसको सर्व करेंगे। बिल्कुल चाट की तरह हमें सर्व करना है इसको। पहले हम इसमें लाल चटनी लगाएंगे, और ये जो दोनों चटनियाँ हैं ये बहुत ज़रूरी हैं इसमें। इसी से जो है हमारे टोस्ट का, चाट का जो टेस्ट है वो अच्छा आएगा। और लाल चटनी अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो ज़्यादा लगाएं। उसके बाद हम इसमें हरी चटनी लगाएंगे। चटनी हमने दोनों लगा दी है। अब हम क्या करेंगे, ऊपर से डालेंगे प्याज। तो चाट में तो प्याज बहुत ही अच्छी लगती है, काफ़ी क्रंची लगती है। तो यहाँ पे खूब सारी प्याज मैंने डाल दी है, और थोड़ी सी चटनी और डाल दूंगी लाल वाली, और उसके ऊपर से सेव या भुजिया जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वो डाल दें। ये देखिए मैं यहाँ पे थोड़ी सी भुजिया डाल दे रही हूँ। एकदम बहुत ही बढ़िया दिख रही है, और ऊपर से थोड़ी सी प्याज में और डाल दूंगी। ये देखिए, आप चाहें तो और थोड़ी चटनी जो भी आप डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। तो लीजिए, तैयार है हमारी बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल जैसे रोड पे मिलती है ना, बिल्कुल वैसे ही आलू टोस्ट चाट, जिसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, बहुत ही बेहतरीन आता है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमें बताएं कमेंट करके कि आपकी ये जो आलू टोस्ट चाट है कैसी बनी, कैसा बना है। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है, वीडियो अच्छी लगी, तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।